जब तुमने मेरी जान बचाई थी मुझे तभी तुमसे प्यार हो गया था। मैं तुम्हें बहुत चाहती हूँ, पूरी जिंदगी तुम्हारे साथ गुजारना चाहती हूँ, लेकिन ये मुमकिन नहीं है क्योंकि तुम सिर्फ मुझे जानते हो लेकिन मेरे परिवार को नहीं जानते। क्या तुम मुझसे प्यार करती हो? मैं भी तुमसे प्यार करता हूँ। मैंने अपनी माँ से वादा किया है तुम ही हमारे घर की बहू बनोगी। हमारे इस देश में पत्नी को अर्धांगिनी का दर्जा दिया जाता है। आज के बाद तुम्हें मुझसे दूर करने की हिम्मत किसी में